एक गरीब बिल्ला अपनी बच्ची के साथ बाजार जाता है। तभी कुछ अमीर बिल्लियां उनके फटे कपड़ों को देखकर हंसने लगती है। फिर बिल्ला अपने घर चला जाता है और रात को खाना खाता और सुबह को काम पर चला जाता है। कई दिनों तक काम करने के बाद वह कुछ पैसे जुटा लेता है और एक बड़े से दुकान पर जाकर अपने बच्चे के लिए एक कुछ नए कपड़े ले लेता है। तभी अमीर बिल्लियां उन्हें देखकर हैरान हो जाती है। तो बच्चों, अगर आप अपने पापा से प्यार करते हैं तो लाइक सब्सक्राइब जरूर करें।